खिदमत में पेश करने वाली हूँ। इसको अच्छे तरीके से आप लोग ज़रूर देखिएगा और ज़रूर इसके ऊपर अमल करें। आपके घर में बड़े हों, बूढ़े हों, बच्चे हों, जिनको ड्राई कफ़ हो रही हो, खुश्क किस्म की खांसी हो, हर तरह की एंटीबायोटिक यूज़ करने से भी फ़र्क जो है वो ना पड़ रहा हो, तो एक दफ़ा इसको ज़रूर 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 आप लोगों ने आज़मा लेना है। इंशाल्लाह कभी भी नाकाम नहीं होंगे। करना आप लोगों ने क्या है, काकड़ा सिंगी लेनी है। नंबर 2 पे जो हर्ब है जिसका नेम है शक्कर तिगाल। नंबर 3 पर सुंड यानी जिसको हम ड्राई जिंजर भी बोलते हैं। और नंबर 4 पर इसके अंदर जो आप लोगों ने काली मिर्च, ये 4 इंग्रेडिएंट्स हैं जो मैंने आपको बताए। काकड़ा सिंगी, शक्कर तिगाल, सुंड और काली मिर्च, ये हम वज़न लेनी है। बराबर वज़न लेकर इनको पीस लेना है, इसका सफ़ूफ़ तैयार कर लेना है। और जितना ये सफ़ूफ़ हो उसके अंदर आप लोगों ने